बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बाइक का साउंड जो है वो ख़राब ना हो और फ्यूल एवरेज भी ठीक रहे, तो फिर आपको तकरीबन हर 1000 किलोमीटर के बाद अपनी बाइक का एयर क्लीनर जो है खोल के वॉश ज़रूर करना है। अब एयर क्लीनर खोल के वॉश कैसे करना चाहिए, उसके लिए सिंपल आपने दो ये नट खोलने हैं 10 mm के टी रॉड की मदद से। और एयर फिल्टर जो है आपके सामने नज़र आ जाएगा आपको। अब एयर फिल्टर जो है वो अच्छी क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अच्छी क्वालिटी का एयर फिल्टर नहीं फिट करेंगे तो आपकी बाइक की फ्यूल एवरेज भी ठीक नहीं होगी, साउंड भी ठीक नहीं होगा। जो लोकल एयर क्लीनर होते हैं वो तो बाइक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करते हैं। जैसे कि ये आप एयर क्लीनर देख रहे हैं, ये बिल्कुल लोकल एयर क्लीनर है। ऊपर भी आप देख सकते हैं कितना मोटा ये फोम लगा है, उसके बावजूद नीचे वाले फोम के ऊपर भी डस्ट आई हुई है। यानी ये तो एक तो डस्ट को अच्छे से साफ नहीं कर पा रहा और दूसरे नंबर पे इसकी वजह से पेट्रोल जो है इंजन में ज़्यादा जाता है और साउंड भी इसी वजह से ख़राब हो जाता है। तो जब कभी भी आपने एयर क्लीनर वॉश करना है, कोशिश करनी है एक तो एयर क्लीनर की हालत आपने चेक कर लेनी है। अगर एयर क्लीनर पिचकी हुई हालत में है तो उसको ज़रूर रिप्लेस करना है। अगर एयर क्लीनर क्वालिटी वाइज भी अच्छा नहीं है तो फिर भी आपने उसको ज़रूर रिप्लेस करना है। अब एयर क्लीनर को फिट करने का सही तरीका क्या है वो भी आपको बताते हैं। और सेकेंडली, ये जो आपको रबड़ नज़र आ रही है, ये रबड़ आपने एयर फिल्टर बॉक्स रबड़ जो है इसको भी चेक कर लेना है। इसमें यहाँ पे ये जो स्पेस आपको नज़र आ रही है, ये स्पेस भी नहीं होनी चाहिए और रबड़ भी ठीक हालत में होनी चाहिए। अगर ये रबड़ भी ख़राब होगी या इसमें स्पेस ज़्यादा होगी तो फिर भी बाइक का साउंड जो है वो ठीक नहीं रहेगा। अब नया एयर क्लीनर फिट करने से पहले आपने एयर क्लीनर जाली जो है वो ज़रूर साफ़ करनी है। पेट्रोल की मदद से आप उसको वॉश भी कर सकते हैं और फिर आप एयर प्रेशर भी लगा सकते हैं। अब जिस जगह पे एयर फिल्टर फिट करना है उस जगह को भी आपने अच्छे से साफ़ करना है। अब नया एयर फिल्टर जो है CG125 में क्रॉनलिफान कंपनी का मिल जाता है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है। इससे आपकी बाइक का साउंड भी अच्छा रहेगा और आपकी बाइक की फ्यूल एवरेज भी ठीक रहेगी। अब नॉन जेन्युइन एयर फिल्टर जो है उसको आप वॉश करते हैं तो उसका साइज़ जो है वो तब्दील हो जाता है पेट्रोल से वॉश करने से, लेकिन इस सूरत में आपको ये चीज़ फेस नहीं करनी पड़ेगी। अब क्रॉनलिफान कंपनी के एयर फिल्टर के ऊपर आपको ऑयल लगा हुआ मिलता है, जस्ट आपने पैकिंग खोलनी है और इसको फिट कर देना है। अब इसको फिट जो है वो बहुत एहतियात से करना है, फिट करते हुए ये डैमेज ना हो जाए। इसी तरह ऊपर वाला एयर फिल्टर जो है वो हमने फिट कर देना है। अब अक्सर औक़ात इसकी जो किनारियाँ हैं वो ऐसे प्रेस कर देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। फ़िल्टर को आज़ाद हालत में ही रहना चाहिए, उससे ही बाइक का साउंड और एवरेज जो है वो ठीक रहेगी। अगर आप इसकी किनारियाँ जो हैं वो प्रेस कर देंगे उसमें साउंड में भी फ़र्क आ जाएगा और बाइक की फ्यूल एवरेज जो है वो भी ठीक नहीं रहेगी। इसको बिल्कुल अपनी जगह पे फिक्स करना है आपने सही तरीके से। अगर यहाँ पे थोड़ा बहुत कट हो, गैप हो, तो फिर यहाँ पे आप सिलिकॉन वगैरह लगा सकते हैं ताकि ये कट वगैरह ना रहे। और फिर आपने ऊपर वाला कवर जो है वो लगा देना है। अब आप बाइक को जब स्टार्ट करेंगे तो आपको साउंड भी बेहतर फील होगा और प्लग की रंगत आपने फ़िल्टर चेंज करने से पहले भी चेक कर लेनी है। और फिर आपने फ़िल्टर जब आप रिप्लेस कर लें कुछ टाइम चलाने के बाद फिर आपने रंगत चेक कर लेनी है। आपको प्लग की रंगत जो है वो चेंज फील होगी, यानी प्लग जो है अगर पहले ब्लैक था तो आपको वाइट या ब्राउन फील होगा। ये इस बात का इंडिकेशन है कि आपकी बाइक की फ्यूल एवरेज जो है वो पहले से बेहतर हो चुकी है। ये एक्सपेरिमेंट आप खुद भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।